अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है, खैरियत से? इस वक्त आपका भाई जो है ना घने जंगल में मौजूद है। ठीक है जी। अबैंडन रोड हमने एक ढूंढा। ये देखिए, यहाँ पे किसी का आना जाना नहीं है। सुबह से ढूंढ रहे थे कि कोई अपने मतलब की जगह मिल जाए। कराची से आए मतलब यार यही माहौल एंजॉय करने के लिए टेंट लगा दिया हमने अपनी गाड़ी के पीछे। साइकिल भी लेके आए हमने, जो है ना अच्छी खासी यहाँ पे साइकिलिंग भी की है। अभी हमने कुछ खापा शापा भी किया है और बस यही पूरा जो है ना हम इमेजिनेशन लेके आए थे कि यार ऐसे ही कोई जंगल का व्यू होना चाहिए और यहीं पे जो है ना हमने कैंपिंग शैम्पिंग करनी है। तो देखें कितना सन्नाटा है, कितना सुकून है, बेहतरीन मौसम है, मजा आ गया है। पूरा व्लॉग देखिएगा हमारे चैनल पे मुस्तफा हनीफ पे, तो मजा आएगा।